हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल मेडिसिन टॉक में। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कफ सिरप के बारे में। जब भी हमें खांसी होती है, सर्दी जुकाम हो जाती है, तो हमें कफ सिरप लेने की आवश्यकता पड़ती है। लेकिन मार्केट में कई सारे ब्रांड नेम्स के अलग अलग कॉम्पोजिशन के साथ आपको कफ सिरप अवेलेबल मिल जाती है। तो ऐसे में बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूज़न हो जाता है हमारे लिए कफ सिरप सेलेक्ट करना। तो इसीलिए इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कैसे आप अपने कंडीशन के अनुसार, अपने सर्दी जुकाम के अनुसार अपने लिए बेस्ट कफ सिरप चूज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को ज़्यादा देरी ना करते हुए शुरू करते हैं। तो कफ सिरप को समझने से पहले आपको यह जान लेनी है कि खांसी क्यों आती है और खांसी कितने प्रकार की होती है। तो खांसी के द्वारा सामान्यतः बॉडी यदि फॉरेन पार्टिकल हमारे बॉडी में एंटर कर जाती है तो उसको बाहर निकाल देती है। लेकिन इसके अलावा कई अन्य कारण हो सकते हैं जिसकी वजह से आपको खांसी चलना शुरू हो सकती है। जैसे कि यदि आपको डस्ट या पोल्यूशन एलर्जी हो जाए, सीजनल एलर्जी हो जाए, थ्रोट इन्फेक्शन हो जाए, या फिर कॉमन कोल्ड यानी ठंड लग जाए। इसके अलावा यदि आपको निमोनिया, अस्थमा, ट्यूबरक्लोसिस जैसी कोई डिजीज़ है तो आपको खांसी चलना स्टार्ट हो सकती है। तो आपको आप जान लेनी है कि खांसी कितने प्रकार की होती है। तो खांसी मुख्यतः दो प्रकार की होती है। एक होती है ड्राई कफ यानी सूखी खांसी, एक होती है वेट कफ यानी गीली खांसी। जो गीली खांसी होती है उसमें आपके चेस्ट में वल्गम रहता है, आपको चेस्ट भारी सा लगता है और उस वल्गम को, वो जो म्यूकस है उसको बॉडी के द्वारा बाहर निकालने की कोशिश की जाती है। इसके अलावा जो सूखी खांसी होती है उसमें किसी प्रकार की वल्गम नहीं रहती है, उसमें सिर्फ आपको खांसी चलती है और गले में इरिटेशन रहता है, साथ में आपको गले में दर्द रह सकती है। तो आपको कफ सिरप सिलेक्ट करने से पहले आपको यह पता होना चाहिए कि आपको किस प्रकार की खांसी हुई है। तो चलिए, अब तक आपको पता चल गई होगी कि किस प्रकार की आपको खांसी हुई है। तो इसके बेसिस पर आपको किस प्रकार से अपने कंडीशन के अनुसार बेस्ट कफ सिरप सिलेक्ट करना रहता है उसके बारे में आपको बता देता हूँ। तो यदि किसी व्यक्ति को सूखी खांसी हुई है, उनको किसी प्रकार की वल्गम नहीं है, उन्हें सिर्फ खांसी चल रही है, साथ में गले में इरिटेशन है और दर्द है, तो उनके लिए जो सिरप दी जाती है उसमें जो इंग्रेडिएंट ऐड रहता है जो कि आपके सूखी खांसी को ठीक करती है वो होती है डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन। इसको आपको आसानी से याद रखना रहता है, जैसे कि डी फॉर डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन और डी फॉर ड्राई, यानी डी फॉर ड्राई कफ हो गया और आपका डी फॉर डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन हो गया। इसे आप इस प्रकार से आसानी से याद रख सकते हैं। इसके अलावा जो इसके कुछ अलग अलग कंडीशंस हो सकते हैं उसके बारे में आपको बता देता हूँ। यदि आपको सूखी खांसी चल रही है, साथ में आपका नाक से पानी बह रहा है, आंख लाल है, आंख से भी पानी बह रहा है, तो ऐसे कंडीशन में आपके जो सिरप में और एक इंग्रेडिएंट ऐड कर दी जाती है जो कि होती है एंटीहिस्टामिनिक ग्रुप की दवाएं, जो कि सिट्रजिन ग्रुप से बिलोंग करती है। जिसमें से मुख्यतः होती है डाइफेनहाइड्रामीन, क्लोरफेनामिन मेलिएट। ये जो होती है दो दवाइयों में से कोई एक दवा ऐड रहती है आपके कफ सिरप में, जो कि आपके नाक से बह रही पानी या फिर आंख से पानी बह रहा है, आंख लाल है, उसको ठीक करने में मदद करती है। इसके अलावा जो दूसरी कंडीशंस हो सकती है उसमें आपको खांसी चल सकती है, साथ साथ आपकी आंख से पानी बह सकता है, नाक से पानी बह सकता है, आंख लाल हो सकती है, साथ में आपकी नाक जाम हो सकती है। इसके अलावा आपको नाक में साइनस में भरा हुआ सा महसूस हो सकता है। तो ऐसे कंडीशन में आपके जो सिरप में जो एक इंग्रेडिएंट ऐड कर दी जाती है वो होती है फिनाइलिफ्रीन। तो इस प्रकार से जो सूखी खांसी में कफ सिरप दी जाती है उसमें आपका डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन, डाइफेनहाइड्रामीन, क्लोरफेनामिन मेलिएट या फिर फिनाइलिफ्रीन ये सभी कॉम्पोजिशन के रूप में प्रेजेंट रहता है। तो जिसे आप अपने कंडीशन के अनुसार, अपनी स्थिति या अपने खांसी के अनुसार अपने जो कफ सिरप रहती है उसमें जो कंपोजिशन रहती है उसको देखकर अपने लिए बेस्ट कफ सिरप सिलेक्ट कर सकते हैं। अब हम जान लेते हैं वेट कफ सिरप के बारे में। यानी यदि किसी व्यक्ति को खांसी चल रही है, साथ साथ उन्हें बलगम निकल रही है, तो ऐसे में उन्हें जो सिरप दी जाती है उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। तो यदि किसी व्यक्ति को चेस्ट में कंजेशन लग रही है, कुछ फंसा हुआ सा महसूस हो रहा है, सांस लेने में तकलीफ हो रही है, तो ऐसे कंडीशन में उन्हें वेट कफ सिरप दी जाती है, जो कि मार्केट में आपको कई सारे कॉम्पोजिशन के साथ, अलग अलग ब्रांड नेम के साथ मिल जाती है। लेकिन जिनमें से आपको जो मुख्य इंग्रेडिएंट प्रेजेंट रहती है उसके बारे में मैं बता देता हूँ। तो वो होती है गुआफेनेसिन या एम्ब्रोक्सोल या ब्रोमहेक्सिन। ये जो इंग्रेडिएंट होती है इसका काम होता है कि जो हमारे चेस्ट में बलगम फंसा हुआ होता है, जिससे हमें सांस लेने में तकलीफ होती है, उसको पतला करके बाहर निकालने में ये बॉडी की मदद करती है। लेकिन यदि इसे छोटे बच्चों में दे दी जाए तो छोटे बच्चे तो बलगम को बाहर निकाल के फेंक नहीं सकते हैं, तो ऐसे में उन्हें उल्टी हो जाती है। इसके अलावा यदि साथ साथ किसी व्यक्ति को बहुत ही ज़्यादा चेस्ट में कंजेशन महसूस होती है, उन्हें सांस लेने में तकलीफ होती है, सांस फूलने लगता है, तो उन्हें उस वक्त ब्रोंकोडायलेटर्स की ज़रूरत होती है, जो कि हमारे बलगम को बाहर निकालने के साथ साथ जो एयरवेज होती है उसे क्लियर करती है, उसे चौड़ी करती है, जिससे कि जो हम सांस ले रहे होते हैं उस वो हवा को अच्छे से अंदर बाहर जा सके।
तो इसमें जो इंग्रेडिएंट प्रेजेंट रहती है जो कि ब्रोंकोडायलेटर्स की कार्य करती है उसके बारे में बता देता हूँ। तो वो होती है सॉल्ब्यूटामोल, लेवोसॉल्ब्यूटामोल, टर्ब्यूटालिन। तो ये कुछ इंग्रेडिएंट होती है जो कि सिरप में आपको ब्रोंकोडायलेटर्स के रूप में ऐड किया गया रहता है। तो इस प्रकार से अब अपने कंडीशन के अनुसार आपको यदि वेट कफ हुई है, गीली खांसी हुई है, तो आप अपने खांसी के अनुसार अपना कफ सिरप सिलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन आपको एक बात का ध्यान रखना है, यदि कोई व्यक्ति है उसे यदि अस्थमा है या ब्रोंकाइटिस है या यदि कोई स्मोकर पर्सन है जो कि बहुत ज़्यादा सिगरेट पीता है, तो उन्हें कभी भी ड्राई कफ सिरप नहीं देना चाहिए। उन्हें हमेशा वेट कफ सिरप देना होता है, या फिर जो ब्रोंकोडायलेटर्स की इंग्रेडिएंट है यदि किसी सिरप में वो प्रेजेंट है तो उन्हें वो सिरप दी जा सकती है, जिससे कि उनकी जो एयरवेज होती है, जो श्वास नलिकाएँ होती है, वो अच्छे से ओपन रह सके और उन्हें सांस लेने में कोई भी परेशानी ना हो। इस प्रकार से आप अपने कंडीशन के अनुसार आपको क्या दिक्कत हो रही है उसके अनुसार अपने लिए आप बेस्ट कफ सिरप ले सकते हैं। आशा करता हूँ कि आपको अच्छे तरह से समझा पाया हूँ। वीडियो कैसे लगी वीडियो को लाइक करके जरूर बताइए, और इसी तरह के मेडिसिन से जुड़ी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल मेडिसिन टॉक को जरूर से सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।